जितनी बार उठो बैठो घुटने के अंदर से कड़क कड़क की आवाज आती है। ये जो आपकी नींद से आवाज आती है इसको बोलते हैं जॉइंट पॉपिंग या फिर क्रेपिटस, और ये मोस्टली केसेस में डेंजरस नहीं होता है। बट ये साउंड आता क्यों है? इसके पीछे 3 रीजन होते हैं। रीजन नंबर 1, जब जॉइंट्स के अंदर गैस बबल बर्स्ट होते हैं। रीजन नंबर 2, जब लिगामेंट्स और टेंडन्स रब होते हैं। या रीजन नंबर 3, जब आपका कार्टिलेज थोड़ा सा रफ हो जाता है। ये स्टार्ट कब होता है? आजकल तो ये 18-20 साल की उम्र में स्टार्ट हो जाता है, और रीजन ये है कि आपका लाइफस्टाइल बहुत ज्यादा सेडेंटरी है, आप बहुत ज्यादा इनएक्टिव है, आप बिल्कुल भी वर्कआउट नहीं करते हो। अब आप बोलोगे प्रॉब्लम क्या है, तो प्रॉब्लम ये है कि अगर आपको उठने बैठने में आवाज के साथ साथ पेन भी हो रहा है तो ये लॉन्ग टर्म में नी पेन, कार्टिलेज डैमेज या फिर अर्थराइटिस में भी कन्वर्ट हो सकता है। और नी पेन से मेरा मतलब है कि नी डैमेज भी हो सकती है। अब आप बोलोगे सॉल्यूशन क्या है, तो भाई सिंपल सॉल्यूशन है, थोड़ा सा अपना लाइफस्टाइल को एक्टिव करो। हर चीज अपने घर पे ब्लिंकिट और ज़ेप्टो मत करो, थोड़ा उठ के मार्केट जाओ, थोड़ा सा जिम स्टार्ट करो। और जिम नहीं भी करना तो भाई पार्क जाओ, वॉक करो, थोड़ी सी वेट लिफ्टिंग स्टार्ट करो, ताकि मतलब एटलीस्ट आपकी लेग्स में मसल रहेगी तो लॉन्ग टर्म तक आपकी लेग्स सलामत रहेगी। जब 50-60 हिट करोगे ना तब पता चलेगा। तो द पॉइंट इज, अगर सिर्फ आवाज है तो नॉट टू वरी, इतनी बड़ी बात नहीं है। बट अगर आवाज के साथ पेन भी है तो भाई यू हैव टू टेक स्टेप्स, चेंज थिंग्स।